अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। माशाल्लाह ये बकरा है मेरे पास। जिस दोस्त की जरूरत हो मैंने रब्ता करें। मेरा नंबर है 0334 77 21 93 फैज़ान गुड फरा। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक कर देना यूट्यूब चैनल को, ताकि आपको नई नई वीडियो मिले। माशाल्लाह डबल हड्डी दे विच बहुत खूबसूरत। इसकी उम्र 10 माह है। खीरा है माशाल्लाह, बड़ी प्यारी शय। ये देखना मेरे भाई, बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ आपको, चला फिरा करके दिखाता हूँ। ये देखना मेरे भाई, बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ। ये देखना मेरे भाई माशाल्लाह, इसका चेहरा भी हाथ हटा के भाई चेहरा दिखाने चिपकाता है। ये देखना मेरे भाई, बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ। जिस दोस्त को जरूरत हो मैंने रब्ता करें। डब्बल हड्डी दे छाती देखने बकरे की माशाल्लाह, डब्बल हड्डी दे बहुत छाती वाला बकरा। ये देखना बढ़ने वाली शय। जिस दोस्त को तौर पर ये देखना मेरे भाई माशाल्लाह, टोरे ना पैर खड़ा है मैंने कहीं पैर खड़ा। ये देखना मेरे भाई माशाल्लाह, ये देखना मेरे भाई, बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक ने बहुत खूबसूरत। ये देखना मेरे भाई माशाल्लाह, डबल हड्डी दे बहुत खूबसूरत बकरा। बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ। जिस दोस्त को जरूरत हो मैंने रब्ता करे। ये देखना मेरे भाई, बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ, बड़ा खूबसूरत बकरा। ये देखना भाई, बड़ी प्यारी शय अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, बड़ी प्यारी शय दिखा रहा हूँ। ये देखना मेरे भाई माशाल्लाह, बड़ी प्यारी शय। ये देखना मेरे भाई, बहुत खूबसूरत बकरा, डबल हड्डी दे चौड़ा बकरा। जिस दोस्त को जरूरत हो मैंने रब्ता करे माशाल्लाह।